पहले हम बात करते थे प्रोडक्ट की ड्रॉप शिपिंग के अबाउट, लेकिन आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे टॉपिक के अबाउट जो कि हमारे घर की पैदावार से बिलोंग करता है। इट्स मीन आज हमने बात करनी है बर्ड्स एंड एनिमल्स की ड्रॉप शिपिंग। अब बर्ड्स एंड एनिमल्स, ऑल दीज पेट्स दैट फॉर यूज अर्निंग। अब आपने इनकी ड्रॉप शिपिंग करनी कैसे है, आपको आइडियाज यूट्यूब पे बहुत ज्यादा मिलते होंगे कि एनिमल्स एंड बर्ड्स की फार्मिंग है उसको स्टार्टअप करें, लेकिन आपको किसी बंदे ने भी ये नहीं सिखाया कि उसको आपने सेल आउट कैसे करना है, ना किसी ने प्रॉपर तरीके से गाइड किया। लेकिन आज मैं आपको इसके अबाउट कंप्लीट गाइड करूंगा कि आप किस तरह पेट्स एंड एनिमल्स की ड्रॉप शिपिंग कर सकते हैं और वहां से आप कैसे अपना एक स्टेबल बिजनेस जनरेट कर सकते हैं। तो चलते हैं वीडियो के आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो मुझे पहली बार देखे तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव एंड नॉलेजफुल वीडियोस मिलती रहे। और अगर आप हमारी सर्विसेज लाइक एज यूके ड्रॉप शिपिंग करना चाहते हैं या अदर कंट्रीज के अंदर हमारे साथ मिलकर ड्रॉप शिपिंग करना चाहते हैं या यूके की सिम कार्ड बाय करना चाहते हैं तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। चलो हम आपको प्रॉपर्ली गाइड करेंगे और आपको एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर देंगे। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हमने बात करनी है एनिमल्स एंड पेट्स जो बर्ड्स हैं उनकी ड्रॉप शिपिंग कैसे करनी है। अब इसका एक सिंपल सा प्रोसेस होता है, या तो आपके पास प्रोडक्ट मौजूद हो या फिर आपके पास प्रोडक्ट मौजूद नहीं लेकिन आपने कोई ऐसी मार्केट फाइंड करनी है जहां से आप प्रोडक्ट क्लाइंट को पहुंचा सके। इसके दो वे हैं। एंड तीसरी थिंग कि आपने इसको सेल आउट कहां करना है। तो आपको इस क्वेश्चन का जवाब मैं इस वीडियो के लास्ट तक दूंगा, क्योंकि पहले मैं आपको यह समझाऊंगा कि अगर आपके पास प्रोडक्ट है तो उसको आपने कैसे पहुंचाना है, और अगर आपके पास प्रोडक्ट नहीं तो आपने उसे कहां से लेना है, ये चीज। एंड सेकंड लास्ट पे आपको डिफाइन करूंगा कि आपने इसको सेल आउट कहां पे करना है। सबसे पहली थिंग, अगर आपके पास प्रोडक्ट है, इट्स मीन आपके पास कोई भी बर्ड या आपके पास कोई भी एनिमल है जिसको आप सेल आउट करना चाहते हैं या उसको आप बिजनेस एज अ रन करना चाहते हैं। इट्स मीन कोई बर्ड्स लाइक एज आपके पास पैरट्स हो सकते हैं, आपके पास जो है हैंड्स हो सकती हैं, डॉग्स हो सकते हैं अच्छी नस्ल के लाइक जैसे जर्मन शॉफर्ट है, ठीक है। इस तरह आप इन नस्ल को आगे कैसे लेके जा सकते हैं। एक जोड़ा लें, इट्स मीन एक पेयर लें किसी भी चीज का, उससे आगे आप फार्मिंग उसकी स्टार्ट करवाएं, उससे आप आगे उसकी ब्रीडिंग करवाएं। लाइक जैसे पैरेट है, एक जोड़ा पैरेट का लें, ठीक है। आप अपने किसी फ्रेंड से मेल पैरेट है उसके पास वो ले लें, दूसरे फ्रेंड से आप फीमेल पैरेट ले लें और उन दोनों को अपने घर पे रखें, उनसे आप ले करवाएं और उसको आगे नेक्स्ट आप उनसे बच्चे निकलवाएं। अपने फ्रेंड्स को आप वो उनके वापस कर दे और उन बच्चों से बिजनेस स्टार्टअप करें। अच्छा, ये तो हो गया। अब आपको इससे नीड होगी कि एक लार्ज प्रोसेस की, आपने यहाँ पे उनसे बर्ड्स कैसे निकलवाने हैं। एंड सेकंड चीज, जब बच्चे उनसे निकल आते हैं तो उनको आपने आगे सेल आउट कैसे करना है। अच्छा, अब फॉर एग्जांपल आप किसी विलेज में रह रहे हैं, आपके पास मुर्गियां हैं, तो आपने मुर्गियों से बच्चे निकलवाए और बच्चे निकलवाने के बाद आपको पता है एक छोटा सा बच्चा एक असील मुर्गी का वो राउंड अबाउट 2000-2500 रुपीज का बिक जाता है। अब उसको सेल आउट कैसे करना है। और अगर आपके पास प्रोडक्ट नहीं है, इट्स मीन आपके पास ना बर्ड है ना एनिमल है, आप चाहते हैं कि आप इसको स्टार्टअप करें और एक लॉन्ग टर्म लेके चले, तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि आपने यूट्यूब पे सर्च कर लेना है कि होलसेल मार्केट्स ऑफ बर्ड्स, या इट्स मीन अपने सिटी के अंदर आप देख लें कोई बर्ड सेंचुरी है। अगर कोई बर्ड सेंचुरी है तो दैट इज गुड, आप वहां से उनसे कॉन्टेक्ट करें, उन्हें कहें कि मैं आपको एक मंथ के 20 से 30 कस्टमर दूंगा, आप मुझे पर पेयर कितना कमीशन देंगे या इट्स मीन कितना डिस्काउंट देंगे। वो आपसे बात करेगा, उससे बार्गेनिंग करें और बार्गेनिंग करके आप अपना काम स्टार्टअप करें, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल आपके पास कोई बर्ड सेंचुरी नहीं है तो आप देख लें आपको कोई कुलीग, आप किसी विलेज में रह रहे हैं, वहां पे उससे बात कर लें कि भाई आपके पास ये मुर्गियां हैं, क्या आपने इसको सेल आउट करना है। वो कहता है हाँ यार सेल आउट करना है, तो आप उससे बात कर लो, उसको कहो कि भाई मेरे पास क्लाइंट आया है, मैं आपकी ये मुर्गी इतने में सेल करवाता हूँ, ठीक है। 200-300 रुपीज अपना मार्जिन रख ले उसके अंदर, उससे एग्री करें या उससे पहले प्राइस पूछ लें कि आप अपनी मुर्गी कितने में सेल आउट करना चाहते हैं। वो जितना बताए उससे 300-400 रुपीज ज्यादा रखिए, अपना मार्जिन रखिए और उससे सेल आउट कर दे, ठीक है। अब सेल आउट कहां पे करना है, मेन चीज ये है। सेल आउट करने के लिए आपको मैं चंद मार्केट्स बताने जा रहा हूं। सबसे पहला फार्म घर एक ऐप है जो कि प्ले स्टोर पे अवेलेबल है, पाकिस्तान की सबसे बड़ी मवाशी मंडी है और परिंदों की मंडी है, ऑनलाइन मंडी उसे कहा जाता है। वहां पे राउंड अबाउट 50 लाख के लगभग लोग वहां पे अवेलेबल हैं जो कि आपकी प्रोडक्ट को देखेंगे और इट्स मीन आपकी प्रोडक्ट जिन लोगों तक जाएगी आप अपने एरिया के इर्द गिर्द, ठीक है, अपनी प्रोडक्ट को अवेल कर सकते हैं। इट्स मीन सबसे पहले आपको मैं यही कहूंगा कि आप अपने एरिया के इर्द गिर्द इसको डिलीवर करने की कोशिश करें ताकि आपको बेस्ट रिजल्ट मिले और आपकी थोड़ी सी कॉस्ट बचे, आपको डिलीवरी चार्जेस ना पड़े, ठीक है। अच्छा, उसके बाद आप फेसबुक मार्केटिंग प्लेस को यूज कर सकते हैं। ये एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, यहाँ पे टोटली
इसका रेवेन्यू देखा जाए फेसबुक मार्केटिंग प्लेस का ऑल ओवर बिजनेस तो अराउंड अबाउट बिलियंस के अंदर है एक मंथ का। फेसबुक मार्केटिंग प्लेस को यूज करें, इंस्टाग्राम को यूज करें, ठीक है, उसके बाद टिकटॉक को यूज करें, फेसबुक पेज को यूज करें, ठीक है, स्नैक वीडियो को यूज करें एंड मल्टीपल्स आपके पास यूट्यूब है, आप यूट्यूब को यूटिलाइज करें, ठीक है। अगर आपके पास प्रमोशन के लिए कोई बंदा नहीं है तो आप अपनी प्रोडक्ट किसी भी बिजनेस की, लाइक आपका इलेक्ट्रिकल का बिजनेस है, आपका टेक्नोलॉजी का बिजनेस है, आपका क्लॉथ का बिजनेस है, आप वॉचेज का बिजनेस है, किसी भी किस्म का आपका बिजनेस है लेकिन हो रेयर अच्छा हो, लोगों के लिए अफोर्डेबल हो, ठीक है, तो उसकी प्रमोशन आप हमसे करवा सकते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। हम आपकी प्रमोशन करेंगे, 1 रुपया भी आपसे नहीं लेंगे। प्रमोशन करवाएं, अपने क्लाइंट गेन करें और अपने बिजनेस को रन करें, ठीक है। सोशल मीडिया का मकसद आप तक अपॉर्चुनिटी पहुंचाना और बिजनेस को रन करना है, ना कि आप उसमें बैठ के स्क्रोलिंग करें। सोशल मीडिया ये नहीं कहता। आप स्क्रोलिंग करते हैं लेकिन लोग आपकी वजह से अर्न कर रहे हैं, तो वो लोग कमा रहे हैं, तो क्या आपका दिल नहीं करता कि आप लोग खुद कमाएं इससे? तो मेरा मकसद आप तक एक नॉलेज पहुंचाना, आपको सिखाना है, आपको आइडिया देना है कि आपने प्रोडक्ट है तो कैसे काम करना है, आपके पास प्रोडक्ट नहीं है तो कैसे काम करना है, ठीक है। ये थी बर्ड्स की एंड एनिमल्स की ड्रॉप शिपिंग का एक छोटी सी प्लेटफॉर्म के अबाउट मैंने आपको गाइड किया। अगर आप चाहते हैं कि हम इसके अबाउट एक डिटेल वीडियो बनाएं कि एक 20 से 25 हजार पीस के अंदर आप किस तरह एक होलसेल पे बिजनेस स्टार्टअप कर सकते हैं, होलसेल से प्रोडक्ट कहां से लेनी है, कौन से होलसेलर से प्रोडक्ट लेनी है, ठीक है, और किस प्रोडक्ट पे हम काम करें, तो वीडियो के नीचे आप कमेंट ड्रॉप कर दें। आपके साथ इंशाल्लाह हम एक वीडियो शेयर कर देंगे कि इंशाल्लाह नेक्स्ट हमारी वीडियो आ जाएगी कि आप किस तरह राउंड अबाउट 20 से 25 हजार रुपीज के अंदर एक होस्टल बिजनेस स्टार्टअप कर सकते हैं और जिससे आप एक अच्छा खासा अर्न कर सकते हैं और 2 से 3 मंथ के अंदर आप पर मंथ 1 लाख अर्निंग तक पहुंच सकते हैं। एंड दिस इज रियलिटी, आई हैव एक्सपीरियंस ऑफ दिस थिंग। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अपनी दुआओं में, निक तमन्नाओं में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।